हे गाइस, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। दोस्तों आ गए हम एक नए और ज़बरदस्त वीडियो के साथ। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं बेसिक गेमिंग पीसी के बारे में। थंबनेल से आपने देख लिया होगा दोस्तों, ये काफ़ी बेसिक गेमिंग पीसी है जो कि है सिर्फ और सिर्फ 55,000 रुपीज़ का। तो यहाँ पर जो भी कंपोनेंट लगे हैं इसके बारे में बात करते हैं। और एक्चुअली होता क्या है दोस्तों, जब हम पीसी बाय करने जाते हैं तो जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है वो होता है बजट। अगर आपका बजट नहीं अलाउ कर रहा है तो आपको ओब्वियसली ज़्यादा हाई-फाई के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। जिसे आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो उसे आपको परचेस करना चाहिए, राइट। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो यहाँ पर ये जो पीसी है बेसिक गेमिंग पीसी है जिसको 55,000 के बजट में बनाया गया है। और ये एक ऑनलाइन ऑर्डर है, इसको सूरज सिंह जी ने ऑर्डर किया है पीलीभीत उत्तर प्रदेश से, जो कि वेबसाइट के जरिए ऑर्डर आया था। तो इसमें क्या क्या कंपोनेंट लगे हुए हैं सारी चीज़ें हम बात करने वाले हैं। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये जो बिल्ड बना है ये नेहरू प्लेस में डिजिटल ओशन में बना है। अगर आपको भी इस तरीके का कोई बिल्ड बनवाना हो या कोई कंपोनेंट परचेस करना हो तो आप इनके ऑफलाइन स्टोर में आ सकते हैं जो कि नेहरू प्लेस में है, या फिर आप इनके वेबसाइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, या फिर यहाँ पे जो नंबर दिख रहा है आप उसके जरिए भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बार इसका लुक ले लेते हैं, उसके बाद हम एक एक कंपोनेंट के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं इस पीसी के बारे में। ये 10th जनरेशन का पीसी है i5। इसमें जो प्रोसेसर हमने यूज किया हुआ है वो है i5 10400F 10th जनरेशन का। परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहता है यूजर्स के हिसाब से। ऑब्वियसली आप इसमें बहुत ज़्यादा हाई एंड तो यूज़ करोगे नहीं, तो नॉर्मल यूजर्स के हिसाब से ऑफिस वर्क हो या आपका एडिटिंग वगैरह हो, वीडियो एडिटिंग हो, नॉर्मल वीडियो एडिटिंग 1080p की वीडियो एडिटिंग हो, वो सारी चीज़ें आप इस पर कर सकते हो। बहुत सारे गेम भी आप इस पर खेल सकते हो। तो i5 का प्रोसेसर है 10th जनरेशन का, काफ़ी अच्छा इसका परफॉर्मेंस रहता है अपने बजट के हिसाब से। तो इसको यहाँ पर पेयर किया गया है MSI के बोर्ड के साथ जो कि है 510। इसके साथ जो कंपेटिबल होता है 10th जनरेशन का बोर्ड H510M Pro। तो ये वाला बोर्ड यहाँ पर लगाया गया है जो कि अगेन 10th जनरेशन का बोर्ड है, जहाँ पर आपको 2 रैम स्लॉट्स मिल जाते हैं और कुछ SATA स्लॉट्स मिल जाते हैं। तो ठीक ठाक बोर्ड है 10th जनरेशन के लिए, इसके हिसाब से ठीक है। और इससे अबव भी बोर्ड्स आते हैं, लेकिन ये सबसे बेसिक बोर्ड है 10th जनरेशन का जो कि यहाँ पर यूज किया गया है, क्योंकि ये जो पीसी है ये बेसिक गेमिंग पीसी है। उसके बाद यहाँ पे स्टोरेज में बात करते हैं दोस्तों। स्टोरेज में यहाँ पर यूज किया गया, एक चीज़ और बताऊँ दोस्तों, यहाँ पर प्रोसेसर के साथ कोई अलग से कूलर यूज नहीं किया गया है। जो इसके साथ आता था स्टॉक कूलर वही यूज किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, स्टॉक कूलर ही यूज किया गया है, क्योंकि बजट की वजह से ही यहाँ पर अलग से कूलर नहीं लगाया गया है। तो अब बात करते हैं स्टोरेज की। तो यहाँ पर स्टोरेज में विंडोज इंस्टॉलेशन के लिए जो यहाँ पर कंसिस्टेंट का 512 GB का SSD यूज किया गया है जिसमें विंडोज इंस्टॉल किया जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर 2 टेराबाइट का हार्ड डिस्क यूज किया गया है जो कि इसमें अंदर लगा हुआ है। तो ये यूजर का अपना खुद का रिक्वायरमेंट था कि हमें 2 टेराबाइट का हार्ड डिस्क चाहिए, क्योंकि कुछ उनका यूज होगा, उनको शायद वीडियो एडिटिंग वगैरह करनी होगी या फोटो एडिटिंग वगैरह करनी होगी, स्टूडियो का काम होगा, तो वो वहाँ पर या फिर वो अपना गेमिंग वगैरह इंस्टॉल करेंगे जो भी है। तो यूजर का जो मेन मतलब रिक्वेस्ट था कि वहाँ पे 2 टेराबाइट का हार्ड डिस्क हो, तो उस वजह से यहाँ पर 2 टेराबाइट का हार्ड डिस्क है और जो कि अंदर लगा हुआ है। तो स्टोरेज के लिए यहाँ पर 2 हार्ड डिस्क लगाए गए हैं, SSD और SATA SSD और SATA हार्ड डिस्क। उसके बाद अगर रैम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, Corsair Vengeance का 8 GB के 2 रैम्स यहाँ पे यूज किए गए हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 2 रैम यहाँ पे लगे हुए हैं। तो 16 GB का रैम है, काफ़ी अच्छा रहता है किसी भी गेमिंग पीसी के लिए, मतलब नॉर्मल गेमिंग पीसी के लिए काफ़ी ठीक रहता है। 16 GB काफ़ी होता है, और आपको एडिटिंग करनी हो, नॉर्मल यूजेज हो तो 16 GB एक मतलब परफेक्ट अमाउंट होता है रैम के लिए। तो उसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं ग्राफिक कार्ड की। तो दोस्तों यहाँ पर ग्राफिक कार्ड फिर से बेसिक गेमिंग पीसी है, तो यहाँ पर बेसिक गेमिंग के लिए एक ग्राफिक कार्ड यूज किया गया है आसूस की तरफ से, एनवीडिया का 1050 Ti 4GB वाला वेरिएंट। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 4GB का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है जिसमें आप बहुत सारे गेम्स खेल सकते हो, बहुत सारे गेम आप एंजॉय कर सकते हो।
ऑब्वियसली यहाँ पर हम इस पीसी को 3060, 3070 या 3090 से ऑब्वियसली कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर काफ़ी कुछ गेम्स प्ले कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो, राइट। इससे भी बेसिक पीसी पे लोग गेम खेलते हैं, तो ये तो एक काफ़ी बढ़िया सा गेमिंग पीसी है। तो दोस्तों अब बात करते हैं एसएमपीएस की। तो यहाँ पर जो एसएमपीएस यूज किया गया है कोर्सेयर की तरफ से, अगेन काफ़ी अच्छा ब्रांड होता है कोर्सेयर। इसकी पावर सप्लाई बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की होती है। तो 550 वाट का यहाँ पर पावर सप्लाई यूज किया गया है, ये वाला आप देख सकते हो, यहाँ इसके अंदर नीचे लगा हुआ है। और उसके अलावा यहाँ पर तो मैंने आपको पहले ही बता दें, यहाँ पे अलग से कोई एयर कूलर वगैरह नहीं लगा हुआ, और इसके साथ यहाँ पर ये कीबोर्ड माउस भी इंक्लूड किया गया है। मतलब सबसे फेमस गेमिंग माउस कीबोर्ड, सबसे ज़्यादा बिकने वाला KM540 एंटी स्पोर्ट की तरफ से, तो ये वाला कीबोर्ड माउस भी इस पे इंक्लूड है। और अब लास्ट में बात करते हैं कैबिनेट के। तो यहाँ पर दोस्तों जो कैबिनेट यूज़ किया गया है, ये यूज़ किया गया है गैलेक्सी की तरफ से Revolution 05। बढ़िया सा कैबिनेट होता है। इसमें आपको RGB का भी काफ़ी ऑप्शन मिल जाता है। प्री बिल्ट, इसमें प्री इंस्टॉल्ड आपको 4 फैन मिल जाते हैं, फ्रंट में 3 और बैक साइड में 1। मतलब आपको अलग से लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। अगर आपका बजट कम है तो आपको अलग से फैंस वगैरह बिना लगाए भी आपको RGB के फुल मज़े मिल जाते हैं। तो काफ़ी बढ़िया सा डिसेंट सा गैलेक्सी की तरफ से कैबिनेट है। अब प्रॉपर एयर कूलिंग वगैरह रहता है, स्पेसियस है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ये सारा पीसी बिल्ड हुआ है। तो आप लोगों को इस बिल्ड के बारे में, आप लोगों का इस बिल्ड के बारे में क्या कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, ये बेसिक गेमिंग पीसी है, और जब भी आप कोई पीसी बिल्ड कराते हैं तो सबसे पहले आपको अपना बजट का ध्यान रखना होता है। अगर आपका बजट अलाउ नहीं करता तो ज़बरदस्ती हाथ पैर फैलाने का कोई ज़रूरत नहीं है। अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से ही आपको पीसी बिल्ड करना चाहिए। तो ये भी उसी तरीके से बनाया हुआ पीसी है, बेसिक गेमिंग पीसी, जहाँ पर आप काफ़ी बहुत सारे गेम खेल सकते हैं, वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, और बाकी फोटोशॉप ग्राफिक वगैरह का काम भी आप इसमें काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। तो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया। आप लोग क्या सोचते हैं इस पीसी के बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, मेरे चैनल को सपोर्ट करना मत भूलना। दोबारा से बता देता हूँ, ये जो बिल्ड है ये डिजिटल ओशन नेहरू प्लेस में बना है। यहाँ का सारा डिटेल डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और आपको किसी भी तरीके का रिक्वायरमेंट तो आप इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।